किसान पहले ही कई तरह की समस्याओं से जूझ रहे हैं। स्लॉट बुकिंग न होने से दिक्कत परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। वहीं अब बेमौसम की बारिश ने फिर एक बार किसानों को झटका दिया है, साथ ही उसकी मेहनत पर भी पानी फेर दिया है। एडमिशन ओपन लिटिल स्टार शैलेश मेमोरियल स्कूल, जहां शिक्षा में संस्कार बसते हैं। नर्सरी टू 12th सीबीएसई बोर्ड, स्मार्ट क्लासरूम, डिजिटल लाइब्रेरी। बारिश की वजह से किसानों का अनाज भी भीग गया है। अनाज खुले में पड़ा हुआ था। मामला रायसेन जिले का है, जहां केंद्र प्रभारियों की लापरवाही का खामियाजा किसानों को भुगतना पड़ा है। दरअसल रायसेन जिले में तेज आंधी तूफान चला, इसके बाद मौसम में बदलाव हुआ और बारिश शुरू हो गई, जिस वजह से खुले में पड़ा हुआ गेहूं भीग गया। किसानों को हर तरफ से मार पड़ रही है, साथ ही भारी नुकसान की आशंका भी जताई जा रही है। ऐसे में सबसे बड़ा सवाल ये है कि आखिर अन्नदाता की मेहनत जिम्मेदार कौन होगा। बताया जा रहा है कि एक तरफ समर्थन मूल्य पर गेहूं की तुलाई और स्लॉट बुकिंग को लेकर किसान पहले से ही परेशान है, वहीं दूसरी तरफ अब बेमौसम बारिश ने उनकी मेहनत पर पानी फेर दिया है। खरीदी केंद्रों पर केंद्र प्रभारियों की लापरवाही के चलते बड़ी मात्रा में गेहूं खुले में पड़ा हुआ था। बिना स्लॉट बुकिंग के ही किसानों का गेहूं पहले ही मैदान में डलवा लिया गया, लेकिन न तो समय पर तुलाई हुई और न ही व्यवस्थाएं बनाई गई। झमाझम बेमौसम बारिश ने खुले में पड़े इस गेहूं को पूरी तरह भिगो दिया, जिससे किसानों का नुकसान हुआ। आप भी यहाँ पे ट्राली लेके आए? जी 3-4 दिन से ट्राली लेके आए। कारण आपका क्या रहा? वो यही है कि जैसे हमने सोचा स्लाइड बुक हो जाएगी, हाँ। और स्लाइड बुक हुई नहीं, और हम इधर लेके खड़े हो साहब, जो पन्नी खरीदते फिर रहे हैं। अच्छा। और पानी गिर रहा, तो अब गेहूं में पानी भरा रहा, उसके लिए क्या करें हम? अच्छा, वेयर हाउस के अंदर नहीं हो पा रहा? नहीं हो पा रहा ना। इसमें उपार्जन केंद्र वालों की कोई दिक्कत नहीं है? उनकी क्या दिक्कत है? अच्छा, नहीं, उनकी कोई दिक्कत नहीं, नहीं सिर्फ हो। आपकी स्लाइड बुक नहीं होना ही आपकी समस्या है। हम स्लाइड बुक होने की समस्या। प्रशासन से क्या कहना चाहेंगे आप? उनसे ये कहना है आप स्लाइड बुक कर दो, तो हम अपनी पीसी तोल के घर चले जाए। राजेश रजक की रिपोर्ट। एडमिशन ओपन लिटिल स्टार शैलेश मेमोरियल स्कूल, जहां शिक्षा में संस्कार बसते हैं। नर्सरी टू 12th सीबीएसई बोर्ड। शैलेश मेमोरियल is the best destination for your child. Smart classroom, PD classes by expert, career counseling by experts, digital library, indoor and outdoor playground, sports activities by national player, swimming, martial art, music, dance, yoga, aerobics, cultural activities, regular monitoring for pre-primary kids by CCTV for parents, best in academics. Bus facility is available for all parts of the city. Address Dr. Hari Singh Gaur Nagar, Makronia, Sagar. Call 07582 451925 97134 41188 91111 06645.